Welcome to new episode of Your Friendly Doctor. जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं ज़्यादा सोने और उससे संबंधित बीमारियों के बारे में। अभी तक हम लोगों ने बात करी थी पिछले एपिसोड के बारे में नींद से संबंधित प्रॉब्लम, कितनी देर सोना चाहिए, स्लीप का ड्यूरेशन, उसकी आर्किटेक्ट के बारे में, जानवरों की स्लीप पैटर्न क्या होता है, इंसानों का स्लीप पैटर्न और कम सोने से हमारे स्वास्थ्य के ऊपर स्लीप का क्या प्रभाव होता है। आज हम बात कर रहे हैं कि अगर हम ज़्यादा सो रहे हैं तो इसका स्वास्थ्य के ऊपर प्रभाव क्या है और ज़्यादा सोना क्या इंगित करता है, क्या इंडिकेट करता है हमारे स्वास्थ्य के विषय में। जी हाँ, अगर वो बच्चा जो कि 16 से 17 घंटे सो रहा है और पेरेंट्स डिस्टर्ब हो रहे हैं कि ये लड़का तो हमेशा सोता रहता है, उसके लिए जो डीप स्लीप है, क्वालिटी ऑफ स्लीप है, वो बहुत गहरी होती है। यंगस्टर्स जो बहुत न्यू बॉर्न बेबी होते हैं, वो ज़्यादा घंटे सोते हैं। वो ज़्यादा सोना उनकी अच्छी हेल्थ की निशानी है। अक्सर हमने देखा है कि बच्चे सो रहे हैं, सोते समय उन्होंने यूरिन पास कर दी, पेरेंट्स उसको जगाते हैं, उसको डाँटते हैं और कहते हैं तुमने यूरिन क्यों पास करी है? ये कतई नहीं करना चाहिए। अगर वो सोते समय यूरिन पास कर रहा है, तो इसका मतलब है कि वो अच्छी नींद सो रहा है। उसकी नींद डिस्टर्ब मत करिए। सोने से पहले उसको बता दीजिए, उसको यूरिन के लिए भेज दीजिए और अगर उसने यूरिन पास कर भी दी है, तो जल्दी से उसके आप चेंज कर दीजिए, बट उसको उठने के लिए मत करिए, उसको डांटिए नहीं। बट वो बुजुर्ग, वो एडल्ट जो दिन के समय गाड़ी में बैठा और सोने लग गया, टीवी देख रहा है सो गया, पिक्चर हॉल में बैठा सो गया, तो वो एक खराब स्वास्थ्य की निशानी है। ये इस बात को इंडिकेट कर रहा है कि आपकी रात की नींद पूरी नहीं हुई है। अगर पूरी तरह आप 6-8 घंटे सो रहे हैं, तो आपकी क्वालिटी ऑफ स्लीप अच्छी नहीं है। या बॉडी में कुछ ऐसी डिजीज़ है, पेन है या कोई डिजीज़ है जिसकी वजह से आपकी नींद डिस्टर्ब होती है, तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, उससे बात करना चाहिए और ये चीज़ को पता लगाना चाहिए कि हमारी नींद क्यों है। लेकिन कुछ लोग ऐसा करते हैं कि नींद नहीं आ रही है, स्लीपिंग पिल ले लेते हैं, नींद की दवा ले लेते हैं। दुनिया में कोई भी नींद की दवा ऐसी नहीं बनी है जो आपको सुला तो देगी, 8 घंटे की नींद दे देगी या उससे ज़्यादा दे देगी, लेकिन वो क्वालिटी, वो स्लीप आर्किटेक्ट को नहीं ला सकती है जो कि आपके स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी है। वो क्वालिटी N1, N2, N3 देन रैम स्लीप और वो डिफरेंट स्टेजेस रिपीट होना 6 से 7 बार पूरी रात की साइकिल में रिपीट होना, ये कदाचित नहीं करेगी। इसलिए आप अल्कोहल लेकर के या कुछ ड्रग्स लेकर के अपनी नींद पूरी कर रहे हैं, वो कतई ना करें। लेकिन हाँ, अगर आप दिन में गाड़ी में बैठते ही सो रहे हैं, आप खर्राटे ले रहे हैं, तो ये आपकी खराब स्वास्थ्य की निशानी है, उसके कारण को पता लगाना चाहिए। अक्सर ऐसा देखा है कि लोग कहते हैं कि खर्राटे लेना अच्छे स्वास्थ्य की निशानी है, बट वास्तविकता इससे पूर्णतः भिन्न है। खर्राटा लेना ये शो करता है कि आपकी नींद बार-बार रुक रही है, 1 घंटे में 30 बार, 40 बार आपकी नींद डिस्टर्ब हो रही है। स्लीप की वो स्टेज जो आपके स्वास्थ्य के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है, वहाँ तक हम नहीं पहुँच रहे हैं, उससे पहले ही हमारी नींद टूट रही है। उसके लिए हमें स्लीप स्टडी करनी चाहिए, जिसे हम लोग पॉलीसोनोग्राफी कहते हैं, वो करवाना चाहिए या और चीज़ें जिसके कारण से उनकी स्लीप डिस्टर्ब है, उसको पता लगाना चाहिए। वो प्रेग्नेंट लेडीज़ जो कि सो नहीं रही है, जिसका पीछे की तरफ हमने बात करा है, वो रात को तो कम सो रही है, दिन के समय बहुत ज़्यादा सो रही है या रात को भी सो रही है और दिन में जहाँ बैठ रही है, वहाँ सो रही है। ये फिर ये शो करता है कि रात की नींद की क्वालिटी पूरी नहीं है। उसको हमें पता लगाना चाहिए, क्या वो एनीमिक है, उसको कोई दर्द हो रहा है या कोई स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी हो रही है। रात के समय उसका क्या ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है या दिन के समय अर्ली मॉर्निंग में उनका ब्लड शुगर रेज़ हो रहा है। इन सबको प्राथमिकतः इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, स्लीप स्पेशलिस्ट से पास जाना चाहिए और ये पता लगाने की कोशिश करना चाहिए उसका कारण क्या है। आज हम लोगों ने बात करी है एक्सेसिव स्लीपीनेस, ज़्यादा सोने और उसका प्रभाव जो क्या हमारे स्वास्थ्य के ऊपर पड़ता है। आगे आने वाले समय पे हम लोग इसी तरह की स्वास्थ्य से संबंधित कुछ इंटरेस्टिंग, कुछ वो चीज़ें, वो भ्रांतियाँ जो आपके स्वास्थ्य के ऊपर प्रभाव करती है, उनके बारे में पता करेंगे। उसके लिए सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, अगले एपिसोड को देखिए। योर फ्रेंडली डॉक्टर्स।